नमस्कार मैं सूरज मांडरे जिलाधिकारी नासिक बात कर रहा हूँ सबसे पहले तो मैं आपसे ये बताना चाहता हूं कि अभी तक हमने अपने जिले में कोरोना के वायरस को बहुत अच्छी तरीके से रोका है क्योंकि जो कुछ भी हमने उसी उसी वक्त पे जो कुछ भी कार्रवाई की उसके बहुत ही अच्छा नतीजा आज हमें मिल रहा है लेकिन मुझे ऐसा मालूम पड़ रहा है कि कई जगहों पे आज लोग इस कारण से कि हमें खाने का बंदोबस्त नहीं है हमें बाहर जाना बिल्कुल ये हो गया हमें बहुत बाहर जाना बहुत ही जरूरी हो गया है इस कारण की वजह से बाहर घूम रहे हैं आपको ये मैं बताना चाहता हूँ कि आज खाने से भी ज़्यादा भयानक अगर कोई है वो है बीमारी कोरोना की तो एक हद दिन आप ये मुसीबत झेल सकते हैं कि थोड़ा लेट हो जाए खाना वगैरह लेकिन आप बाहर घूमना बहुत ही डेंजरस है आपके लिए आपके रिश्तेदारों के लिए अपने सभी समाज भाइयों के लिए सभी के लिए ये खतरनाक है तो हम ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस मुसीबत की घड़ी में जो भी लोग हमें मदद करने के लिए तैयार है उनसे ये मदद ले रहे हैं और ये भी प्रशासन की तरफ से ये कोशिश कर रहे हैं कि ये मदद सही आदमी तक पहुंचे कि जो सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद है तो ये देखते हुए इसको मद्देनजर नज़र रखते हुए हमने आज दस हज़ार किलो राइस मालेगांव की तरफ आज हम भेज रहे हैं मुझे आशा है कि हमारा जो वहाँ का स्थानीय प्रशासन है वो इसी अच्छी तरीके से इसका इस्तेमाल करके सही आदमियों तक इसे पहुँचाएगा तो इस इस बारे में आपकी आपके लिए मेरी और एक गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा घरों में ही रहे बाहर ना निकले किसी भी कारण से बाहर ना निकले आपकी जो रोजमर्रा मर, की जिंदगी की जो कुछ भी दिक्कतें हैं उनको हल करने के लिए हम ज्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे लेकिन अभी कुछ ही दिनों का ये सब कुछ ही दिनों का ये सब आ, मामला है हम ज्यादा से ज़्यादा हफ्ते भर में अगर इसको कंट्रोल कर पाए तो मुझे बिल्कुल भिल, आशा है कि हफ्ते भर में अपना देश अपना स्टेट अपना राज्य ये सभी लोग हम इससे बाहर निकल आएंगे लेकिन आप किस तरीके से इसको संभालते हैं किस तरीके से अभी सब का पाबंदी करते हैं इस पर ये सब चीजें डिपेंडेंट है तो मैं मालेगांव परों से मेरी ये बहुत दिली एक गुजारिश है कि आप सब लोग प्रशासन को सहयोग दे अपने घरों में रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद